खुद को कैद क्यों करो, खुद को कैद क्यों करो, करो कि तुम अपना सच देख सको, करो कि समाज के बंधन कितने सच हैं ये जान सको, करो कि आत्ममंथन कर सको। समाज का हर सच सच नहीं है और तुम अपने को पहचान सको। खुद को कैद क्यों करो, करो कि समाज की जकड़न से उभर सको, चारों तरफ फैली जंजीरों को सुलझा सको, अपनी समझ की भावनाओं को विस्तार दे सको। पढ़ो, खोजो और पाओ कि तुम्हारे जैसे अनेक हैं जो तुम्हारी तरह सोचते हैं और जीते हैं, और तुम इस कैद से फिर खुशी खुशी मुक्त हो सको। खुद को कैद क्यों करो, खुद को कैद करो एक बेबसी के लिए नहीं, एक बदलाव के लिए, एक सोच के लिए, आत्मविश्लेषण के लिए कि इस कैद से तुमने क्या पाया, जानने के लिए कि सच और विश्वास ही जड़ है सब शक्तियों का। खुद को कैद क्यों करो यह जानने के लिए कि कैद सजा नहीं है, कैद इंसान को मार नहीं सकती, कैद इंसान को तोड़ नहीं सकती, कैद इंसान को सिखाती है कि कैद का उपयोग स्वाध्याय के लिए कैसे करें। कैद की विपरीत परिस्थितियां इंसान को नहीं तोड़ सकती जितना कि उस कैद की विपरीत परिस्थितियों को बर्दाश्त करने में अधीरता। खुद को कैद क्यों करो, अपने को अपनी कैद में रखने को वैधता हासिल है, यह हमारा अधिकार है कि हम अपने को जान सकें, हम क्या चाहते हैं यह हमारा अपना खुद का परिप्रेक्ष्य है। समस्याएं नहीं होती, समझ का अभाव होता है, कैद समझ को दिशा देता है। खुद को कैद क्यों करो, हंसी मजाक मुझे सोच और आत्ममंथन से मुक्त कर दूर, बहुत दूर एक स्वप्न लोक में ले जाते हैं। कभी मुझे खोखलेपन का एहसास होता है, कभी इस हंसी मजाक में अकाट्य सत्यता का भी बोध होता है, कभी डर लगता है कि उथली ना समझी जाए ये सोच, ये डर और ये कैद फिर आत्मविश्वास लौटाती है। खुद को कैद क्यों करो, मैं रुकी दोस्तों ने कहा चलो, चलोगी तो रास्ते बदलने की संभावना खुली रहेंगी, रुकोगी तो फिर से चलना मुश्किल होगा। कैद में ठहर मैंने सोचा कि मेरा ठहरना गलत न था और मेरे दोस्त भी गलत न थे। खुद को कैद क्यों करो, करो कि खुद को पा सको, खुद को ढूंढ सको, खुद को पहचान सको, दूसरों की नज़र से नहीं अपनी नज़रों से खुद को देख सको। तुम अकेले नहीं, तुम्हारी जैसी सोच वाले अनेक हैं, अपनी सोच पर को पर दे सको, उड़ान भर सको बिना किसी ग्लानी के, दूसरों को भी अपनी सोच की मुबारकबाद दे सको और मदमस्त सी फिर अपनी राह पकड़ सको।